अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हम एक चेक करने आए हैं। पैकेज है 6 टन का। तो इसमें साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। ये हमारी इंडोर साइड है पैकेज की। आप ये साउंड सुनिए ज़रा, साउंड सुनिए, उसके बाद आउटडोर पे ले चलते हैं आपको। जी तो दोस्तों, अभी हम आउटसाइड पे आ चुके हैं इसका पैकेज यूनिट की। आप देख सकते हैं सेम साउंड है जो इंडोर साइड पे आ रहा था ग्रिल वाली जगह से। तो वही सेम साउंड आ रहा है। अभी तक हमारा कंप्रेसर चालू नहीं हुआ। तो ये आप देख सकते हैं, ये सेम साउंड मशीन के अंदर आ रहा है। तो अभी हम इसको बंद करके देखते हैं। मोटर से इसको ऑफ करेंगे। ऑफ करके चेक करते हैं इसका साउंड है, पुली का साउंड है या हमारी बेल्ट का साउंड है या मोटर में कुछ साउंड है। और हम इसको बंद करने चलते हैं। ये इसका ऑसिलेटर है। ये सप्लाई हम इसकी बंद करते हैं। सप्लाई ऑफ करने के बाद अभी हम इसको चेक करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, ये हमारी बेल्ट बिल्कुल फारिग हो चुकी है, टूट चुकी है, पूरी ख़राब हो चुकी है। ये देखिए बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। तो अभी हम इसका नंबर देखेंगे। नंबर देखते हैं कौन से नंबर की बेल्ट है। तो बेल्ट रिप्लेस करने के बाद फिर मशीन को चालू करके देखेंगे कि ये साउंड छोड़ती है या नहीं। तो बेल्ट उतार के देखते हैं। जी तो ये बेल्ट हमारी उतर चुकी है। आप देख सकते हैं बिल्कुल एंड हो चुका है इसका बेल्ट का, पूरी टूट के ख़राब हो चुकी है। ये देखिए पूरी घुमा के हम चेक कर लेते हैं पूरी। ये देखिए पूरी टूट चुकी है और वो नीचे इसका एक पीस टूट के गिर चुका है, देख सकते हैं आप। ये देखिए आप, एक पीस टूट के गिर चुका है इसका अंदर, मतलब बिल्कुल भी 0% हो चुकी है। अभी इसका हम नंबर चेक करेंगे कितने नंबर की है। ये देखिए A52 नंबर की बेल्ट है। तो अभी हम देखते हैं हमारे साथ होगी शायद यही सेम नंबर। ये देखिए हमें मिल गई है एक बेल्ट, सेम नंबर है A52। अभी हम इसको रिप्लेस करेंगे, नई वाली बेल्ट लगाएंगे। लगा के फिर आपको चला के दिखाते हैं मशीन। तो ये ऐसे आप पकड़ेंगे, इसको नीचे वाली पुली पे चढ़ा लेंगे पहले फिक्स करके। ऊपर वाली पुली पे ये ऐसे एडजस्ट करके और घुमा देंगे पुली को। ये आप घुमाएंगे, ये देखिए हमारी बेल्ट, ये देखिए चढ़ गई है। ब्लोअर हमारा घूम रहा है, किसी किस्म की कोई भी और प्रॉब्लम नहीं है।
तो अभी हम इसको आइसोलेटर से पावर ऑन करते हैं, पावर ऑन करके देखते हैं। ये दोस्तों देखिए जी। तो दोस्तों आपने देखा अभी हमारे साउंड ख़त्म हो चुकी है। अभी नॉइज़ आ रहा था, साउंड आ रही थी, और सारी बेल्ट की वजह से आ रही थी। बेल्ट के रिप्लेस करते ही बिल्कुल मशीन हमारी स्मूथ चल रही है, किसी किस्म का कोई साउंड नहीं। ठीक है, अभी हम इसका कवर लगा देंगे। कवर लगा के अभी आपको इंडोर वाली साइड पे लेके चलते हैं। इंडोर वाली साइड पे जाके आपको चेक करवाते हैं कि अंदर से दोबारा चेक कर लेंगे कोई साउंड तो नहीं आ रहा। चलिए तो आपको इनसाइड ले चलते हैं। ये देखिए इंडोर वाली साइड पे आ गए, आप चेक कर सकते हैं। जी तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए, और कोई भी प्रॉब्लम आपको लगती है, कोई मुश्किल आती है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओके दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। अल्लाह हाफ़िज़।